किसी भी उम्र में हमें दोस्त मिल सकते हैं। अगर यकीन नहीं होता तो इस 94 साल के जीजी के बारे में पढ़िए, आप यकीन करने लगेंगे। जापान में रहने वाले 94 साल के जीजी को ये बिल्ली तब मिली जब कुछ साल पहले उन्हें अल्जाइमर हुआ। इस बीमारी के बाद वो बहुत अकेले और डरे डरे रहने लगे थे। अकिको जिप्पोंस उनके पोतो हैं, वो हमेशा अपने दादा के फोटोज क्लिक करते रहते थे। जिप्पोंस ने बताया कि जब उनकी लाइफ में किनको बिल्ली आई तो उनकी जिंदगी बदल गई। उन्होंने बताया कि मेरे दादा को हमेशा से ही डॉगी पसंद थे, उन्हें बिल्लियां उतनी पसंद नहीं थी। एक दिन एक बिल्ली को उन्होंने मुसीबत में देखा, तब उन्होंने उसकी मदद की। फिर उसे डरी हुई बिल्ली को वो अपने साथ रखने लगे। उसके बाद दोनों बेस्ट फ्रेंड्स बन गए। उसके बाद वो बेहद खुश रहने लगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक एवं शेयर जरूर करें। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। यदि आपने अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी नए और दिलचस्प वीडियोस देखने के लिए जल्द ही सब्सक्राइब करें।